શાયદી સમાચારમાં આપનું સ્વાગત છે મહીસાગર કલેક્ટર નેહા કુમારી દુવે જ્યારે જાહેર સરકારી તાલુકા સ્વાગત કાર્યક્રમમાં પોતાના હોદ્દાની રૂએ હાજર હતા ત્યારે સરકારી કાર્યક્રમના મંચ ઉપરથી નેહા કુમારીએ એમના સાથી કર્મચારીઓ અને અન્ય નાગરિકો સાંભળી શકે એ રીતે જાહેર સ્થળ ઉપર અનુસૂચિત જાતિમાંથી આવતા અરજદારને અભદ્ર ભાષાનો પ્રયોગ કરીને જાહેરમાં ડરાવવા ધમકાવવા હળદૂત કરવા અને સૌની હાજરીમાં अपमान अभद्र उपयोग करता समग्र वकील आलम अपमान ये तो है कि 22, को, 22 दो दो पंकज परमार को भी आपने ऐसा किया था मेरा भाई है वो हाँ आपको मिल जाएगा मतलब लेटर द्वारा या उन, उन्होंने ये को लिया था ठीक है तो उनके खिलाफ आठ महीने हो गए को आज तक एक नहीं मिला नहीं। तो क्या मेरे साथ भी ऐसा होगा हो सकता है मतलब मुझे नहीं मिलेगा ये फोन इसलिए रखना है क्या नहीं। नहीं। क्या रहे नहीं। नहीं। हो रे स्मार्ट मत बन ठीक है मैं पुलिस में ही हूँ और मेरी बात को इतना हल्के में मत लो ठीक है मैं पी आई पी एस आई नहीं हूँ की तुम मुझे रहो पैसा ठीक है ऐसा तुम्हारे, तुम्हारे भाई ने गलत नहीं किया है क्या जो तुम यहाँ आके लड़ाई लड़ रहे हो उसको समझाने में टाइम इतना देते ना तो ये सब कांड नहीं होते ठीक है तो कांड नहीं पैसे पैसे तो पैसे गलत है नहीं ना? नहीं किसी लड़की के खिलाफ ऑनलाइन लिखना अच्छी बात है अच्छी बात है रिपोर्ट में फे, आएगा ना फेसबुक पे उसके कुछ भी कुछ भी, कुछ भी करना अच्छी बात है आप कैसे कह सकते हो कि फेसबुक पे तुम कैसे कह सकते हो कि आठ महीने बाद ऐसा ही होगा फालतू की बकवास नहीं करने का भाग आठ महीने तक तो उसको कोई लेटर नहीं मिला मिलेगा गलती होगी तो मिलेगा ना हमने चेक किया कुछ गलती नहीं थी उसको ठीक है कोई फालतू की बकवास ही कर रहे इधर नौकरी पे रखा काम नहीं करना है और इन सबको ब्लैकमेल करना है ब्लैकमेल कर दिया मतलब हमारा आवाज उठाए तो ब्लैकमेल तो जाओ कोर्ट में करो जिसको तुमको जाना है ना सुप्रीम कोर्ट में जाओ मैं तो डायरेक्शन ले जाऊँगी जिधर जाना है जॉब फोन लाओ लाओ फोन ना बार बार ओवरस्नात लोगों की कमी नहीं, नहीं है यहाँ पे चप्पल बोल के बाद जैसा है ना सॉरी मेरे तो पेशेंस से गर्म कर देते हैं तो ज़्यादा ही है नहीं मैडम बने, बने बने बनेला वकीलों चह ने एक रिपोर्टर वकील चह ना कले बे वकील आया इंटरव्यू में एक कच प्रश्न आया ने एक खबरज नहीं ह फालतू की बकवास से खाली काम धाम कुछ है नहीं पढ़ाई लिखाई कुछ है नहीं खाली वकीली में चप्पल से मार खाने के काम करते हैं तो। रिपोर्टर्स लड़की छेड़ने को और करने के टाइम पे नहीं खबर पड़ती है हाँ। और ये बलवाई वाला जो कह रहा है ना इसमें तो आप नहीं थे ना तभी ये क्या है मुझे आप भी नहीं थे इसमें जिला स्वागत में प्रश्न है वॉट दे किसी जगह ये इसका कोई तो काम करता था ठीक है अब वो ऑब्वियसली कामचोर ही करता होगा तो उसको उसके ओनर ने निकाल दिया ओनर hmm. ने निकाल दिया अब प्राइवेट जॉब में कहाँ इतना गारंटी ऑफ जॉब होती है hmm. कि तुमको मतलब कोई ये सरकारी नौकरी में काम चोर हो तो भी थोड़ा तो चल जाता है लेकिन उसने उसको निकाल दिया और सैलरी क्या आठ दस हजार रुपए की जॉब होगी मैक्सिमम उसके बाद ये लोग क्या किया कि पहली वक्त उसको ब्लैकमेल किया कि तुम रख लो नहीं तो एट्रोसिटी डाल देंगे इतने इतने से ब्लैकमेलिंग का मतलब थी था थे। हाँ। तो कि जब शुरू शुरू में एक पहली धमकी थी तो वो मतलब, हाँ, मतलब वो रख लिया उसको वापस तो इसने त्यो पकड़ पकड़ लिए जो भी इसका था पंकज या जो भी नाम उस नाम से तो मुझे क्या याद रहेगा रख लिया ना और ज्यादा काम चोरी थी और और बेतमीजी तो पे उतर गया कि भाई अब तो ऐसा और जो ये क्या करते हैं कि ये ना वहां पर जाते हैं जहां पर जैसे आप लाहौर में तो थे ना yes, तो वहां yes. के भी ऐसे घर घर होती थी तो जैसे अट्रोसिटी करनी हो ना तो दे विल गो टू अन एस टी एस टी पी आई और पी एस आई Yes. मतलब क्योंकि अगर आप जनरल है ना और आप केस नहीं लेते हैं तो आपके ऊपर भी मतलब oh. वो हो हाँ, हाँ. तो मुझे जगदीश बता रहा था वो एक केस हुआ था डीपीओ का जो मतलब केस तो क्या था एक लेडी थी उसका ट्रांसफर किया था या कुछ किया था तो उसने भी अट्रोसिटीज डालने का हाँ. और वो याद है झालोद में फंक्शन था उसके रात को आ, अरे बोली था नौ अगस्त का फंक्शन भाई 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 हाँ। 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 भाई भाई। उसके रात को पूरे चार पांच ये बीटीपी टीपी वीटी टीप, सब मिलके धमकी दे रहे थे कि अगर मतलब उसके बी बी टाउन पुलिस स्टेशन में जाके वहां पर ही एक ऐसा जो जंगल वाला भाई तो कि आज आप नहीं लोगे तो हम पूरा सीएम साहब का जो है कॉम वो है, उस चक्का जाम ऐसा तो एसपी साहब भी प्रेशर में थे तो वो भी बोल दिए ठीक है चलो कर दो कर दो ऐसे लेकिन जगदीश ने बोला कि मैं दो बजे रात तक आई ट्राइड टू मतलब

मतलब अब देखो मैं किसी पे ऐसा नहीं बोल सकती कि कोई इन है एफिशियंट हर टाइप के लोग हर कम्युनिटी में हे लेकिन इस कायदा का जितना यूज नहीं है उससे ज्यादा मिस यूज है सिमिलर विथ फोर नाइन्टी एट ए दो कैड yes, मिसयूज हाँ. हुए हैं वो ये आज भी जो महिलाएं प्रताड़ित है ना वो स्कोर तक नहीं नहीं पाते और बोल भी नहीं पाते हैं उतना कि भाई ऐसा है वैसा है और जो जाती है कितने केसेस में ऐसे हैं कि बस उसको हैरान करने के कितने तो हस्बैंड से सुसाइड कर लिया है इस तरह से इतने टॉर्चर में आके सो एंड दिस काइंड ऑफ नॉनसेंस पीपल दे हैव नथिंग अभी चार अर्जी करेगा किसी न किसी के तो करेगा तो करेगा इससे बकवास इसकी कितनी सहन करे उस समय सुना सुना इतने तो लोग बैठे थे हर दिन थोड़ी ना सुनेंगे લાગણી દુભાય એવા શબ્દનો પ્રયોગ કરતા વડોદરા શહેર કોંગ્રેસ અનુસૂચિત જાતિના ચેરમેન મહેશ સોલંકી સહિતના કાર્યકર્તાઓ નેહા દુબેની વિરુદ્ધ ફરિયાદ નોંધાવવા માંજરપુર પોલીસ સ્ટેશને પહોંચ્યા હતા અપમાનજનક શબ્દો ઉચ્ચારીને ભારતીય ન્યાયસંહિતા અને એક્ટ્રોસિટીઝ એક્ટ અન્વયે ગુનો દાખલ કરી કાર્યવાહી કરવા અંગે આવેદનપત્ર આપ્યું હતું જે છે ને આ બેન નેહા કુમારી અને એમણે જે જાહેરમાં કીધું છે કે એટ્રોસિટી એકની નેવું ટકા ફરિયાદો કોટી થઈ રહી છે એટલે આ ન્યાયિક એમણે જે આ સમગ્ર અનુસૂચિત જાતિ જનજાતિના હક્કોનું રક્ષણ કરવાના બદલે ભક્ષણ કર્યો એવો વાક્યો જાહેરની અંદર માંગ્યા છે કર્યા છે એટલે અમે તમામ જિલ્લામાં અનુસૂચિત જાતિના આગેવાનો રાજકીય પક્ષો આજે જે આ ફરિયાદથી આ નેહા તાત્કાલિક સસ્પેન્ડ આજે આ વડોદરા માંજલપુર પોલીસ સ્ટેશન અને માંજલપુર પોલીસ સ્ટેશન એટલા માટે કે હું અહીંનો સામાજિક આગેવાન અનુસૂચિત જાતિની આગેવાની કરતા અને રાજકીય હોદ્દા ધરાવતા અમે આજે મહિસ્કા મહીસાગર જિલ્લાના કલેક્ટર કે જેઓ સંવિધાનિક હકથી સંવિધાનનું રક્ષણ કરનાર હોય એવા અધિકારીએ જ્યારે અનુસૂચિત જાતિ અનુસૂચિત જનજાતિને એક્સ્ટ્રા આપવામાં આવેલા એટ્રોસિટીના કાયદાની જે મજાક ઉડાવી છે અને જે બોલ્યા છે જાહેરની અંદર કે નેવું ટકા એટ્રોસિટીના જે ગુનાઓ છે એ બ્લેકમેલિંગ કરવામાં આવે છે આજે એક અધિકારી તરીકે સંવિધાનની રક્ષાના કરવાના બદલે જે કાયદો ઘડાયો છે કાયદાનો મજાક ઉડાવ્યો છે એની સામે એટ્રોસિટી એક મુજબ જ એ અધિકારીની સામે કાર્યવાહી થાય અને એની તપાસ કરવામાં આવે જે વાયરલ વિડીયો થયો છે એ વાયરલ વિડીયોના આધારે એને અમે તપાસની માગણી કરીએ છીએ અને આજે મેં કાયદાકીય રીતે એમની સામે ફરિયાદ દાખલ કરી છે ગુજરાતના તમામ જિલ્લાઓની અંદર અનુસૂચિત જાતિ જનજાતિ ઓબીસીના આગેવાનો દ્વારા આજે ફરિયાદ કાપવામાં આવી છે એના ભાગરૂપે આજે વડોદરાની અંદર પણ સામાજિક આગેવાન તરીકે સામાજિક લાગણી દુભાવી હોવાના કારણે આજે માંજલપુર પોલીસ સ્ટેશનના પીઆઈ સાહેબના આજે અમે આ બાબતની રજૂઆત કરી છે અને અમે ફરિયાદ દાખલ કરવા માટેની આજે અરજ કરી છે